आज हम बात करेंगे पद्मक आदि लेह के बारे में, जिसको चरक संहिता में बताया गया है। इसका प्रयोग किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो या फिर गीली खांसी हो, उसमें किया जाता है। आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए कौन कौन से औषधियाँ चाहिए। सबसे पहले हमें पद्मकांड, आंवला, हरड़, बहेड़ा, सोंठ, पिपली, मरीच, वायविडंग, देवदारू, बरियार का मूल, रासना। हमें इन 11 औषधियों की ज़रूरत पड़ेगी। हमें इनको समान भाग में लेना है, यानी कि हमें 10-10 ग्राम लेना है। 10-10 ग्राम लेंगे तो यह 1100 ग्राम होंगी। और इसमें हमें करीब इन औषधियों के 2 गुना करीब 1 पाव हमें इसमें मिश्री मिलानी होगी। घृत और शर्करा अलग अलग लेना है, यानी कि शर्करा हमें 1100 ग्राम चूर्ण होगा तो शर्करा हमें इसके 2 गुना लेना है। शर्करा यानी कि मिश्री, हमें इस 1 पाव मिश्री लेनी है और 50 ग्राम मधु लेना है और 50 ग्राम घृत लेना है। घृत हमें गाय का घी चाहिए। शर्करा, एक कढ़ाई में हमें घृत डालना है, उसके बाद शर्करा को यानी कि मिश्री को डालना है और 2 तार की चाशनी बनानी है। जब 2 तार की चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी तब उसमें हमें इन सभी चूर्ण को यानी कि इन सभी औषधियों के चूर्ण को डालकर अच्छे से मिलाना होगा। जब यह ठीक प्रकार से मिल जाएगा तब हमें उसके बाद हमें मधु डालना है, यानी कि हनी डालना है। शहद डालते समय हमें यह ध्यान रखना है कि वह औषधि ठंडी हो गई हो। ठंडा होने के बाद हमें शहद मिलाना है और इसको अच्छी प्रकार से चलाना है। जब यह शहद अच्छी प्रकार से मिल जाए तो इसका हमें सेवन सुबह शाम आधा आधा चम्मच गर्म पानी के साथ करना है। यह उत्तम कल्याणकारी लेह है। यदि आप इसका 1 हफ्ते तक प्रयोग करेंगे तो आपके खांसी में काफ़ी हद तक आराम मिलेगा।